सर्दियों की सफेद चादर ओढ़े एक सुनसान वादी में 5 बहादुर कुत्ते अपने सिलैज के साथ तैयार खड़े थे। कुआं में बर्फ के नन्हे जरे झूम रहे थे और उन कुत्तों की आंखों में अज़्म की चमक थी। ये वो लम्हा था जब वफादारी सिर्फ एक लफ्ज नहीं रहती, ये अमल में बदल जाती है। हर कदम, हर सांस, एक मकसद की तरफ, अपने साथी इंसान के लिए रास्ता बनाते हुए। ना वो थकते हैं, ना शिकवा करते हैं, बस आगे बढ़ते हैं, खामोशी से, वफा के पके वादे निभाते हुए। वफादारी सिर्फ लफ्ज नहीं, अमल की ज़बान है, जैसे ये हसीन बर्फानी दोस्त।